Rivers never go reverse. Try to live like a river. Forget your past, focus on future and keep moving ahead. नदियां कभी भी पीछे को नहीं जाती हैं। नदियों की तरह हमेशा जीने की कोशिश करें। अपने अतीत को भूल जाएं और अपने भविष्य पर ध्यान केंद्रित करें और आगे बढ़ें। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भोला प्रसाद और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल भोला फिटनेस। आज का जो वीडियो है वो कैंसर के ऊपर है। कैंसर कहाँ और कैसे होते हैं, इससे कैसे बचा जाता है, ये सारी बातें इस वीडियो में बताऊंगा। तब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। कुछ पूछना हो, बताना तो आप मुझे नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर सकते हैं। तो लेट्स स्टार्ट। कैंसर WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का मानना है कि अगले 20 वर्षों में कैंसर के मरीज 60% बढ़ सकते हैं। हर 10 में से 1 इंसान को कैंसर हो सकता है और इसके कारण हैं शराब, मोटापा, तंबाकू, दूषित जल, दूषित पर्यावरण, प्रदूषण, रासायनिक युक्त भोजन पदार्थ और वायु। करते हैं कैंसर के कितने प्रकार के होते हैं। मुंह का कैंसर, फेफड़ों का कैंसर, स्तन का कैंसर, पेट का कैंसर, गर्भाशय का कैंसर और प्रोस्टेट का कैंसर। इनको मिला करके कैंसर के 200 प्रकार होते हैं। अब बात करते हैं तंबाकू की। तो तंबाकू में बीड़ी, गुटखा और हुक्का, ये 3 चीजें हैं कैंसर के कारण, जो हमारे कैंसर की कोशिकाओं को बढ़ने में मदद करते हैं। और इसके सेवन से हमारे मुंह का कैंसर होता है और इसके अलावा हमारे फेफड़ों का कैंसर होता है, जिसके कारण काफी लोगों की मौत हो जाती है फेफड़ों के कैंसर के कारण। अब बात करते हैं शराब की। शराब से हमारे किडनी और लीवर खराब हो जाते हैं और कैंसर का कारण बनते हैं। अब बात करते हैं मोटापे की। अगर आपने अपना वजन कंट्रोल नहीं रखा और आपका मोटापा बढ़ गया तो इससे आपके हृदय रोग यानी हार्ट के प्रॉब्लम और कैंसर की कोशिकाएं बढ़ने का कारण बन सकती है। तो कोशिश करें डेली वर्कआउट करने के लिए, एक्सरसाइज, योगा और अपने आप को स्वस्थ रखकर अपने आप को वजन कंट्रोल में रखें ताकि कैंसर की कोशिकाएं बढ़ने ना पाए। अब बात करते हैं खान पान की। तो फास्ट फूड, तला भुना, सॉफ्ट ड्रिंक्स, शराब और रेड और प्रोसेस्ड मीट, इन सब से आप दूर रहें ताकि आप स्वस्थ रह सकें। अब बात करते हैं कैंसर के लक्षण के बारे में। इसके लक्षण क्या क्या हो सकते हैं। अत्यधिक थकान और कमजोरी होना, शरीर के किसी भी भाग में फोड़ा या गांठ होना, निप्पल्स में बदलाव, सीने में दर्द और कफ होना, पेट और कूल्हों में दर्द होना, पीरियड्स की तकलीफ और बेवजह वजन कम होना, ये कैंसर के लक्षण हो सकते हैं। अब बात करते हैं स्तन कैंसर की। स्तन कैंसर में स्तन में गांठ हो जाता है, निप्पल से खून आने लग जाता है और स्तन का शेप बदल जाता है। प्रोस्टेट कैंसर में पेशाब के साथ कभी कभी कठिनाई शामिल है, मतलब पेशाब के साथ दर्द होता है और कभी कभी पता भी नहीं चलता है। बात करते हैं बेसल सेल कैंसर की। ये चेहरे और गर्दन पे होता है। ये भूरे रंग का एक गांठ सा होता है जो हमारे चेहरे या गर्दन पर दिखाई देता है। त्वचा में असामान्य विकास और मोल में बदलाव शामिल। पेट के कैंसर में आंत में बदलाव हो जाती है, जैसे मल से रक्त निकलना यानी हमारे बॉडी से खून निकलना और हमारे पेट में दर्द होना। फेफड़े के कैंसर में खांसी के साथ खून आना, छाती में दर्द, घरघराहट होना और वजन कम। ऐसे ही हस्तियां हैं जो कैंसर से मर चुके हैं और कुछ ऐसे हस्तियां हैं जो कैंसर से उबर चुके हैं। मरने वाले में जो हस्तियां हैं वो थी नरगिस दत्त, जो संजय दत्त की मां थी, और दूसरे थे हमारे सुपरस्टार राजेश खन्ना। ये कैंसर से मर चुके हैं और जो उबर चुके हैं उनमें हैं सबसे सहनशील हमारे क्रिकेटर युवराज, जिन्हें हम यूवी के नाम से जानते हैं, युवराज सिंह। और दूसरे हैं जो हमारी बॉलीवुड एक्ट्रेस नहीं है, उनका नाम है मनीषा कोइराला।
कैंसर से लड़ करके और जीत करके खाने की। तो बासी खाना जो पहले बना हुआ हो और या उसे बार बार गर्म करके खाना, ये कैंसर की कोशिकाओं को बढ़ाने में मदद करते हैं। तो कृपया कर बासी खाना। अब बात करते हैं आयुर्वेद में कैंसर के उपचार के लिए जो चीज़ें हैं वो हैं गिलोय, हल्दी, तुलसी, पिपली, आंवला, लहसुन और गूगल। वैसे तो और भी बहुत सारे नाम हैं, लेकिन कुछ नाम मैं आपको बता रहा हूँ जो कैंसर के तत्वों को बढ़ने से रोकते हैं और हमें ठीक रखते हैं। ये आयुर्वेद यही कहूँगा, अगर भी कुछ ऐसा दिखता है आपको, कैंसर की कोशिकाएं अगर कुछ शरीर में कुछ अलग महसूस होता है, तो आप डॉक्टर से जरूर मिलें पहले और अपना ध्यान रखें, अपने खान पान का ध्यान रखें और फिट रहें, अपने फिटनेस का ध्यान रखें। इस वीडियो को देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।